घुंगुड़ी मारिबा बंद होइजिवो। प्रथम दिन ठारू प्रभाव देखाइबो। निश्चय आजिटू एही उपाय आरंभ करंतु। नमस्कार फ्रेंड्स, ओडिया फिटनेस चैनल को आपको स्वागत करुच्ची। आम चैनल एही भली सब वीडियो देखिबा आम चैनल ओडिया फिटनेस को सब्सक्राइब करंतु। वीडियोटी जदि भल लगे लाइक एवं शेयर करंतु। शोइला समय बहुत जोर निश्वास एवं आवाज बाहर करने को घुंगुड़ी कही था। केते लोक जानी न थांती भी से घुंगुड़ी मारती बोली। यह निद को नहीं गोटे समस्या। यह कौन सी समय आरंभ हो पारे और कौन सी समय भी बंद हो पारे। अधिकांश लोक भावी था यार कौन औषध ना, किंतु यह आयुर्वेद एपरी एक घरोई उपचार रही जहाद्वारा आप घुंगुड़ी को ठीक करेंगे। आसतु जानवे एपरी घरोई उपचार जार सहायतार आप घुंगुड़ी ठीक करेंगे। सबुठु प्रथम नियंतु डालचीनी। एथिरे आंटी इनफ्लामेटरी गुण रही है जहाँ निश्वास नेबाक सहज करता जहाद्वारा घुंगुड़ी मारिबा मध्य ठीक हो जाए। यह आप दुकान आणतु एवं यह पूरा पाउडर परी गुंड कर दिंतु। तापर यार सेवन राति शोला पूर्व अध घंटा पूर्व यह प्रयोग करूँ। आपड़ एक ग्लास गरम पानी नियंतु। यही पानी 3 चामच डालचीनी पकाते और यह पी दिंतु। देखिए आपन निद बहुत भल आसो। यह सहित घुंगुड़ी नेबा मध्य बंद हो। चलतु जाना द्वितीय उपायटी। से नियंतु 2टी रसुण। रसुण शोषण क्रिया को कम करता है। जदि आप साइनस कारण घुंगुड़ी नेउछंती ताले रसुण बहुत भल काम करिवो। भल निद पाइबा रसुण सेवन करने बहुत फायदा देता है। से आप 2टी रसुण नियंतु। शोइबा पूर्व अध घंटा पूर्व चोबाई चोबाई खातु। यापर हाल्का गरम पानी पियंतु। निद भल आसो एवं घुंगुड़ी दूर हेबो। यह सहित यार आहरी बहुत फायदा रही है। आसतु जानिबा तृतीय उपचार विषय। एथिरे आपको दरकार महू। एथिरे डालचीनी पर आंटी इनफ्लामेटरी गुण रही है जहाँ गला और नाकर सृजन को रोकी था। यह सहित निश्वास नेबा सहज कर दे था। यह द्वारा आपको भल निद आसी था और घुंगुड़ी बंद हो जाए। एथिपाई आप गोटे ग्लास हाल्का गरम पानी में 2 चामच महू मिसाई राति शोइबा अध घंटा पूर्व पी पारे। आउ गोटे उपाय होती दरकार गुजराती। यार दाना को बाहर कर दिंतु। गरम पानी में गुजराती मिसाई पियंतु। देखिए घुंगुड़ी भल हो आपन को भल निद हेबो, आराम लगे। तो फ्रेंड्स आपण मान वीडियो केमिति लगिला कमेंट बॉक्स में कमेंट करूँ। वीडियो जब भल लगे लाइक और शेयर करूँ। आम चैनल ओडिया फिटनेस को जमीती भी सब्सक्राइब करूँ। ये कही मुझे रही। नमस्कार।